तो गाइस अगर आप भी कोई ऐसा आईफोन यूज करते हैं जिसका बैक ग्लास टूट चुका है और आपका बजट उतना नहीं है कि आप वो एप्पल के पास जाकर ठीक करवा सकें, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी महंगी प्रॉब्लम का एक इजी और सस्ता सोल्यूशन बताने वाला हूँ। आपको सिंपली ऑनलाइन सर्च करना है अपने आईफोन का बैक टेम्पर्ड ग्लास और आपको अमेजोन या फ्लिपकार्ट में कुछ इस तरीके के बैक ग्लासेस मिल जाएंगे। फिर क्या, नॉर्मली उनको ऑर्डर करिए और अपने आईफोन पे लगा दीजिए। मेक श्योर कि आप लोग इस वीडियो को लाइक करें अगर आप लोग ऐसे ही हैक्स और सेविंग ऑप्शंस देखना चाहते हैं।